morning, ma'am. My name is Karthik. My topic name is tire repair machine. My daily repair machine which repairs useless tires of moving a handle, a very small machine in Recon tire. We also repair over-inflated, under-inflated and alignment problem. Thank you, ma'am. Thank you. नमस्कार, मेरा नाम हर्ष है। मैं और मेरी टीम ने मिलकर ऐसी मशीन बनाई है जिसका नाम टायर मशीन है। टायर रिपेयर मशीन है। यह मशीन हाथों के द्वारा चलने वाली मशीन है। ये देखिए इसको घुमाएगा, हमारे पास छोटी मशीन भी है जिससे इस पर ग्रिप बनाई जाती है। यह मशीन सबके लिए लाभदायक है। जो लोग अपने पुराने टायर को फेंक देते हैं वो जल्दी से नष्ट भी नहीं होते या फिर जलाते हैं वो जहरीली गैस छोड़ते हैं, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड या फिर कार्बन मोनोऑक्साइड। धन्यवाद।